क्या है ये? माचिस। हाँ तो ये मुझे भी पता है, पर ये आपके जेब से निकला है, इसका मतलब मैं क्या समझूं? इसका मतलब तुझे पता नहीं? मुझे पता है और पहले से शक भी था, पर मैं आपकी जुबान से सुनना चाहती हूँ। बताओगे या मैं बताऊं? देखकर इग्नोर मत करना। मैं तेरे माँ बाप की उम्र 10 साल बढ़ा दूंगी। बस तू इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे और कमेंट में जय माता दी जरूर लिख। कल तुम मुझे मंदिर लेके गई थी ज्योत जलाने, और उसके बाद तुमने ही मुझे माचिस दी थी। और बताऊं? नहीं। अपने ही गिराते हैं नशे मन पे बिजलियां।